जय माँ काली। दोस्तों, आज मैं आपका परिचय एक अद्भुत जड़ी बूटी से करवाने जा रहा हूँ। इसके बारे में आप में से बहुत लोग जानते भी होंगे। यह जड़ी बूटी सब जगह तो नहीं मिलती है, लेकिन आसपास के जंगली क्षेत्रों में, नदी के किनारे या कहीं कहीं पर रोड के किनारे भी लगी हुई मिल जाती है। इस जड़ी बूटी जो आप देख रहे हैं इस वीडियो में सामने आप, इस जड़ी बूटी का नाम है अड़ूसा। इसको बासा भी बोलते हैं। यह जड़ी बूटी श्वास और दमा, सर्दी, खांसी आदि रोगों की प्रसिद्ध औषधि है। ये देखिए आप वीडियो में, ये चारों तरफ आपको ये अड़ूसा ही लगा हुआ है चारों तरफ। काफ़ी अच्छे तरीके से आप इसकी पहचान कर लीजिए। और कुछ देखिए, ये अमरबेल भी लगा हुआ है इसके ऊपर, ये आप देख रहे हैं सामने। कुछ पेड़ों पर अमरबेल भी ये छाई हुई है। ये मोटी वाली अमरबेल है। ये पेड़ जो है ये एक नदी के किनारे लगा हुआ है। आप देखिए पास में नदी है। बहुत ही अच्छा वातावरण है यहाँ का। दोस्तों, अड़ूसा वातकारक होता है, कफ पित्त शामक होता है, स्वर के लिए उत्तम होता है, हृदय विकार, रक्त विकार, तृष्णा, श्वास, कास, ज्वर, वमन, प्रमेह, कोढ़ तथा क्षय रोग में लाभप्रद है। ये श्वसन संस्थान पर इसकी बहुत अच्छी क्रिया होती है। यह कफ को पतला करके बाहर निकालता है और श्वास नलिकाओं का कम परंतु स्थायी प्रसार करता है, जिससे दमे के रोगी का सांस फूलना बंद हो जाता है। आज मैं आपको इसके कुछ प्रयोग बताने जा रहा हूँ। आप इसको अच्छे से इसकी पहचान कर लीजिए, देख लीजिए कैसा होता है। आपके आसपास हो सकता है मिल जाए आपको। इसका पौधा 1 फीट से 10 फीट तक भी हो सकता है। ये वहाँ की जलवायु और मिट्टी पर डिपेंड करता है। इसको आप ताज़ा और सुखाकर दोनों प्रकार से इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। ताज़ा जड़ी बूटी का प्रयोग करने से ज़्यादा अच्छा लाभ प्राप्त होता है। इसके कुछ प्रयोग आपको बता देता हूँ आज मैं। ऐसी ही नई नई जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो दोस्तों, जैसे अगर किसी को सिर में दर्द हो रहा है तो आपको इस अड़ूसा के सूखे हुए फूलों को पीस लेना है और 1 से 2 ग्राम पुष्प चूर्ण में समान भाग गुड़ मिलाकर आपको आधा आधा ग्राम या 1 ग्राम की गोली बनाकर इसका आपको सुबह शाम सेवन करना है। और दोस्तों, इसकी लकड़ी की दातुन करने से मुख से संबंधित जो भी बीमारियां होती हैं वो दूर होती हैं और दांत भी मजबूत होते हैं। जिन लोगों को श्वास की समस्या है, दमे की समस्या है, वो लोग इसके पंचांग को छाया में सुखाकर अच्छे से कपड़े में छानकर 10 ग्राम मात्रा में रोज़ इसका सेवन करें हल्के गर्म पानी से, तो उनका श्वास का रोग, दमा का रोग धीरे धीरे कम होना चालू हो जाएगा। जिन लोगों को अतिसार की समस्या है तो इसके पत्र का रस निकाल लें 10 से 20 ग्राम और 3-4 बार दिन में इसका सेवन करें। इससे अतिसार की समस्या दूर हो जाती है। अगर किसी को खांसी आ रही है तो खांसी के लिए अड़ूसे के पत्ते का 5 ग्राम रस निकाल लें और बराबर मात्रा में शहद मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करने से पुरानी से पुरानी खांसी भी दूर हो जाती है। अगर किसी को प्रदर रोग की समस्या है, किसी स्त्री को, तो वासा पत्र का 15 ग्राम रस निकाल लें और गिलोय का रस 5 ग्राम मिला लें, थोड़ी सी मिश्री मिला लें और 1 चम्मच शहद मिला लें। ऐसा बनाकर आप दिन में 2 बार सेवन करें। इससे प्रदर की जो भी समस्या है वो आपकी धीरे धीरे दूर होने लग जाएगी। अगर किसी के शरीर से दुर्गंध आती है तो अड़ूसा के पत्रों का रस निकाल लें
उसमें शंख चूर्ण मिला लें और दोनों को अच्छे से मिक्स करके अपने शरीर में मलें और कुछ समय बाद स्नान कर लें। इससे शरीर से आने वाली जो दुर्गंध है वो दूर हो जाएगी। अगर जिन लोगों के पास जो भी गाय बैल हैं उनमें अगर किसी भी प्रकार की उदर से संबंधित व्याधि है तो गाय भैंसों के जो भी चारा है उसमें इसके पत्तों को मिला देने से गाय और खिलाने से गाय बैल का जो भी कृमि है वो दूर हो जाता है। अंत में मैं आपको एक अद्भुत नुस्खा बता रहा हूँ पीलिया रोग को दूर करने के लिए। जिन लोगों को जॉन्डिस की समस्या है, पीलिया रोग है, वो लोग इस नुस्खे को बनाकर सेवन करें और जो भी उनको लाभ प्राप्त होता है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपको सबसे पहले लेना है त्रिफला 20 ग्राम, गिलोय 20 ग्राम, कुटकी 20 ग्राम, चिरायता 20 ग्राम, नीम की छाल 20 ग्राम और अड़ूसा के पत्र 20 ग्राम। सबको लेकर आधा लीटर पानी में आपको पकाना है और जब ये चौथाई शेष रह जाए तब इसको छान लेना है। छानने के बाद आपको इसमें 20 ग्राम शहद मिलाना है और इस काढ़े का सेवन आपको सुबह शाम करना है। ऐसा करने से आप देखेंगे कि पीलिया रोग आपका बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा। इसका आप प्रयोग करें और लाभ उठाएं। जय माँ काली।